हेलो दोस्तों, कैसे फ्लो की आशा करता हूँ फ्लो बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमल्ली किस्मत कहूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P1 स्पीड डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P1 स्पीड डिवाइस लोग कमेंट करने कि मेरे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस प्रॉब्लम को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई, कैसे ठीक करें, जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, हमारा मोबाइल पानी में हो चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें, हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, अपडेट करने के बाद कैसे ठीक करें। स्पीकर रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, सबसे पहले नीचे आना, सबसे एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ चुका है। तो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, Realme के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ हमें बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू दिखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने के बाद कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको सिंपली नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को लीक करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन यहाँ पर आपको आना ऊपर, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट में, एक सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा SBT का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप SBT पे जाओगे, यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, इंटरेक्शन। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग। आपको चेक करना कि लेफ्ट की साइड है कि ये राइट की साइड दिखा रहा है। ठीक है, अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीच बीच में लगा देना है, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से आवाज़ें आने लगेगी। यहाँ से क्या कर सकते हो आप, लेफ्ट या राइट कर देना, आपका स्पीकर बंद हो जाएगा। ठीक है, 2 स्पीकर है तो एक स्पीकर बंद कर सकते हो, एक स्पीकर है तो उससे तो आप बंद ही कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से बंद होते हैं स्पीकर, तो आपको उसे बीच बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल है, हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है बीचों बीच में, तो आपको एक बार क्या करना है, इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से बीच बीच लगा देना है। इससे मतलब एक बार आपको हिला देना है। ठीक है, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा, ऑटोमेटिक रुक जाता है कभी कभी। तो देन आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे, आपको सिंपली गूगल पे जाना है। जैसे किसी भाई का सवाल है, हमारे स्पीकर में पानी भर चुका है, धूल मिट्टी भर गई है, आपको यहाँ पर सर्च करना क्लियर स्पीकर। आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना फर्स्ट वेबसाइट पर ही। फर्स्ट वेबसाइट पर जैसे क्लिक करोगे, आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, ये बटन से आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आपको कोई भी पैसा या चार्ज नहीं देना। और हम देख सकते हो ऐड आ गए। ठीक है, आपको ऐड को हटा देना है, आपको इस गोटे पर ध्यान देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे, काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा आपका मोबाइल ही। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो आपने देखा काफ़ी लाउड साउंड हुआ होगा, बट साउंड है मुझे नहीं आया, क्योंकि मेरा डिवाइस में माइक लगा हुआ है। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। तो साउंड बाई चांस नहीं आया हो तो आप क्या करोगे, ऐसे क्लिक करना है, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल देगा। ठीक है, जैसे आप सेटिंग फॉलो करोगे, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लियर साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेटिंग और ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।